Hello student, today we see the next topic, that is power relations in amplitude modulation wave. Okay, so see the first formula of the total power in amplitude modulation wave is PT, that is total power, equals to E square carrier upon R plus E USB square upon R plus E LSB square upon R. Okay, this E carrier, it is the RMS value of the carrier, and E USB, it is the RMS value of upper sideband, and this is the RMS value of lower sideband. Okay, and this R is the characteristics resistance of antenna. Okay, and PT is the total power. Okay, the next formula is the carrier power. Carrier power is denoted as a PC equals to E carrier square upon R is equals to EC by root 2 whole square by R. Okay, that means E carrier is equals to EC by root 2. Okay, in this, EC is the peak carrier amplitude. Okay, so this is the formula for carrier power. Okay, next we see, okay, next is the power in sideband, means upper sideband and lower sideband. The formula is N square by 4 into PC. Okay, PC is the carrier power. Okay, so see this is the short or long form of this carrier. E carrier is the RMS value of carrier, EC is the peak carrier amplitude, PC is the carrier power, M is the modulation index. Okay, isme jo M hai ye kya hai, modulation index hai. Uske baad mein ELSB is RMS value of LSB, EUSB kya hai, RMS value of USB, and R is the characteristic resistance of antenna. Okay, see, on the basis of this formula, the questions is that in exam, aapko exam mein aise questions poochte hain wo formula ke base pe. Okay, question hai, state relation between transmitted amplitude modulation power and carrier power, what will happen to total transmitted power if modulation index is unity. Means क्या है कि आपको जो relation है इसका transmitted AM power का और carrier power का, वो आपको यहाँ पे state करना है. और what will happen means क्या होगा जब total transmitted power transmit होगा, तब उसका मॉड्यूलेशन इंडेक्स यहाँ पे इन्होंने क्या कंसिडर किया है, वन. मीन्स यहाँ पे एम की वैल्यू क्या कंसिडर की है, दैट इज़ द वन. ओके, सो सी द वन बाय वन, स्टेप बाय स्टेप. ओके, द टोटल पावर इज गिवन बाय, दैट इज, दिस इज ऑल्सो अगेन फॉर्मूला, दैट इज पी टी, दैट इज टोटल पावर इज इक्वल्स टू कैरियर पावर प्लस PUSB is the upper sideband RMS value, sorry, power, upper sideband power and lower sideband power. Okay, in this we see next one, it is we replace this PUSB already in C, the पावर इन साइड बैंड. हम लोगों ने ऑलरेडी फॉर्मूला देखा है इसका, और इसका भी क्या है, दैट इज एम स्क्वेयर अपॉन फोर पी सी. ओके, ये भी सेम है, एम स्क्वेयर अपॉन फोर पी सी. अभी हम लोग इसमें से क्या करेंगे, जो भी ये दोनों सेम टर्म है, इसको हम क्या करेंगे, एडिशन कर देंगे इसकी, तो क्या होगा, डबल होगा टू एम स्क्वेयर फोर बाय पी सी. ओके, ये तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू और ये फोर कैंसिल होकर यहाँ पे क्या आएगा, टू. ओके, सो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ, देखो पी सी प्लस ये कैंसिल होके यहाँ पे क्या आएगा, टू आएगा. सो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं इसको, दैट इज़ पी सी प्लस एम स्क्वेयर अपॉन टू
पीसी ओके। उसके बाद में मैं क्या कर सकती हूँ, ये जो पीसी है ये हम लोग इसमें से कॉमन निकाल सकते हैं, तो क्या बचेगा 1 प्लस m/2 ओके। और नेक्स्ट क्या है, आपको ऑलरेडी जो पीसी है हम लोग क्या करेंगे नीचे में ले लेंगे, PT/PC इज इक्वल्स टू 1 प्लस m²/2। यहाँ पे अभी m आपको ऑलरेडी जो क्वेश्चन है उसमें दिया है कि मॉड्यूलेशन इंडेक्स, m इट इज़ मॉड्यूलेशन इंडेक्स इज नाउ इक्वल टू 1, दैट इज यूनिटी ओके। ऑलरेडी इक्वेशन में दिया है कि मॉड्यूलेशन इंडेक्स आपका क्या रहेगा, यूनिट रहेगा, मीन्स 1 रहेगा ओके। सो हम लोग क्या करेंगे, इसमें पुट कर देंगे, क्या होगा PT/PC इज इक्वल्स टू 1 प्लस 1² / 2 ओके। सो सी तो क्या होगा, ये आपका होगा 1 का स्क्वायर 1 ही रहेगा, तो 1/2, और इसको हम सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, दैट इज 3/2। सो PT/PC इज इक्वल्स टू क्या आएगा, 3/2 ओके। ये हो गया आपके क्वेश्चन का आंसर। उसके बाद में सेकंड जो है वो देखते हैं हम लोग, ट्रांसमिशन इफिशेंसी। ये भी आपको पूछते हैं कि ट्रांसमिशन इफिशेंसी क्या है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन की ओके। सो सी ये फॉर्मूला है उसका, वो है एन इज इक्वल्स टू PLSB+PUSB/ टोटल पावर ओके। ट्रांसमिशन इफिशेंसी हम लोग इससे डिनोट करते हैं। सो यहाँ पे देखो क्या होगा, जो भी PLSB और PUSB का फॉर्मूला हम लोगों ने ऑलरेडी देखा है, क्या है, m²/4 PC + m²/4 PC ओके। ये दोनों हम लोग सेम फॉर्मूला है उसका। बाद में PT मीन्स टोटल पावर का क्या फॉर्मूला है, ऑलरेडी देखा है हम लोगों ने, टोटल पावर इज इक्वल्स टू क्या रहेगा, PC (1 + m²/2) ये डेरिवेशन में देखा है इसके प्रीवियस स्टेप में ओके। क्या होगी, 1 + m²/2 टोटल पावर। अभी क्या होगा फिर, ये जो 2 2 है यहाँ पे क्या होगा, इन दोनों की एडिशन होगी, तो मैं क्या लिख रही हूँ यहाँ पे, 2 m²/4 PC का ओके। सो यहाँ पे इन दोनों के एडिशन, तो 2 आएगा आगे। बाद में ये नीचे वाली टर्म मैंने जैसे कि वैसे ही लिख ली है यहाँ पे, अभी ये क्या हो गया, 2 2 कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे क्या बचेगा, 2 ही बचेगा। तो क्या आएगा देखो, m²/PC/2 ओके। और ये जो नीचे वाली टर्म है वो भी मैंने वैसे ही लिख ली है। अभी क्या होगा, जो ऊपर में PC है और नीचे में PC है, वो दोनों क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे ओके। न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर टर्म में अगर सेम टर्म हो तो हम लोग कैंसिल करते हैं ओके। उसके बाद में क्या बचेगा फिर, यहाँ पे m²/2 और यहाँ पे क्या बचेगा, 1 + m²/2 ओके। नेक्स्ट स्टेप देखो ओके। इसके बाद में देखो क्या होगा, हम लोग क्या कर सकते हैं, ये m²/2 यहाँ पे लिख लिया, और ये जो है ये टर्म को हम क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं ठीक है। तो ये यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, 2 का LCM लेंगे। अगर 2 का LCM ले लिया तो क्या आएगा यहाँ पे, 2 + m² ओके। फिर बाद में ये क्या होगा, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में 2 2 सेम है, तो ये दोनों मैंने कैंसिल कर दिए ओके। और क्या बचेगा फिर लास्ट में, m²/2 + m² ओके, m²/2 + m² ही बचेगा। तो ये आपका जो है ट्रांसमिशन इफिशेंसी है इन द फॉर्म ऑफ मॉड्यूलेशन इंडेक्स, m मैंने क्या है आपका, मॉड्यूलेशन इंडेक्स ओके। सो थैंक यू वेरी मच।